तो गाइस यहाँ पर जो है ना वो मैंने कर लिया है घी को गरम और यहाँ पर बन रहा है आज पुलाव। बहुत ही ज़बरदस्त और मज़े का पुलाव बनेगा, तो आपने मेरी वीडियो को एंड तक फुल वॉच ज़रूर करना है। तो इसको जो है ना वो देगी टच देने के लिए पुलाव को जो है ना वो साबुत जो गरम मसाला आपने इसके अंदर ऐड करना है, जिसमें जो है ना वो ज़ीरा है मेरे पास, साबुत गोल मिर्चें हैं और लौंग है इसके अंदर। तो आपने इनको जो है ना हल्का-सा इसमें जो है ना वो कड़कड़ा लेना है आपने इसके अंदर ऑयल के अंदर। तो उसके बाद जो है ना वो फिर आपने इसके अंदर ब्रिक चॉप किया हुआ जो है ना वो प्याज़ ऐड कर देना है। ठीक है? तो मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज़ लिया, उसको मैंने इसके अंदर इसको लाइट सा हल्का-सा गोल्डन कलर आने तक जो है ना वो हमने इसको पकाना है। ठीक है? तो ये देखिए हमारा माशाल्लाह से गोल्डन कलर आ चुका है, साथ में लहसुन अदरक का पेस्ट और सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट है मेरे पास। ये तमाम चीज़ों को मैंने जो है ना वो एक साथ में ही जो है ना वो कर लिया था, चॉप कर लिया था, और साथ में जो है ना वो बारीक कटा हुआ टमाटर भी आपने इसके अंदर ऐड कर देना है। तो ये तमाम मसालों को जो है ना वो हमने भून लेना है अच्छे तरीके से, और 1 टेबल स्पून जो है ना वो इसके अंदर आपने नमक ऐड करना है, हाफ टेबल स्पून इसमें रेड चिली का पाउडर ऐड कर देना है। अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप जो है ना वो जो होते हैं कैजुअल स्पाइसेस होते हैं हमारे, वो आपने इसके अंदर यूज़ करना है। धनिया ज़ीरा पाउडर और हल्दी नहीं यूज़ कीजिएगा आप इसमें, क्योंकि हल्दी जो है ना वो चावलों में अच्छी नहीं लगती, कलर बहुत ज़्यादा जो है ना वो अजीब-सा आ जाता है पुलाव का। और साथ में जो है ना वो मैंने मटर अच्छे से वॉश करके, तो ये मटर हमने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। इसको बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों ने भून लेना है, और चावल बनाने के लिए जो है ना वो एक टिप मैं हमेशा से आपको बताती हूँ कि हमेशा जो है ना वो 1 बर्तन कम पानी डाला करें। मतलब कि अगर आपके 2 बर्तन चावल के हैं, जो भी बर्तन आप यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें जो है ना वो आपने 4 बर्तन पानी नहीं डालना, आपने हमेशा 3 बर्तन ही पानी डालना है। तो साथ में मैंने थोड़ा-सा फ्लेवर के लिए जो है ना वो सफ़ेद सिरका इसमें ऐड कर दिया है, ताकि बहुत अच्छा-सा जो है ना वो चाइनीज़ सा फ्लेवर हमारे पुलाव में आएगा। तो ये देखिए माशाल्लाह से हमारा भुन चुका है, ये मसाला जो हमने तमाम रेडी किया चावलों का, ये भुन चुका है। तो इसके अंदर मैंने पानी ऐड कर दिया, मेजरमेंट करके मैंने पानी ऐड किया है। तो आप इस स्टेज पर जो है ना वो इसका नमक जो है ना वो चेक कर लीजिएगा। तो ये देखें जनाब यहाँ पर आ चुका है चावलों में बॉयल, सॉरी पानी में बॉयल। तो इसके अंदर जो है ना वो अब हमने जो हमने वॉश करके चावल अच्छे से भिगो के रखे हुए थे, उनको हमने इसके अंदर ऐड कर देना है। अगर थोड़ा बहुत पानी रह भी जाएगा तो कोई बात नहीं, वो जो है ना वो साथ में फिर ड्राई हो जाएगा। तो इसको अभी हमने थोड़ा-सा हाई फ्लेम पे पकाना है। जैसे इसका पानी थोड़ा-सा ड्राई होने लगेगा, तो फिर हमने इसकी फ्लेम कम कर देनी है और इसको हमने दम पे रख देना। उतनी देर में जो लोग मेरे चैनल पर न्यू आए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आगे मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना आप लोग ना भूलिएगा। और साथ में जाकर मेरे सदफ आइडियाज़ चैनल कटिंग एंड स्टिचिंग को भी आपने सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो ये देखें जनाब यहाँ पे ड्राई हो चुका है पानी हमारे चावलों का, तो थोड़ा-थोड़ा सा हल्का-हल्का सा रह गया। तो इसको अब हमने बहुत ही लाइट सी दम वाली फ्लेम करने के बाद इसको हमने रखना है दम पर। उसके बाद जो है ना वो इसको डिश आउट करेंगे, और फिर मैं आपको अपनी रेसिपी की फाइनल लुक दिखाती हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त और यम्मी से बन के चावल रेडी हुए थे। बहुत सी रेसिपीज़ हैं मेरे चैनल पे, चावलों की, चाइनीज़ हैं, पुलाव है, बीफ पुलाव है, मटर पुलाव है, चिकन पुलाव है, बहुत सी रेसिपीज़ हैं मेरे चैनल पर। आप जो विज़िट कीजिएगा तो आपको इंशाल्लाह ताला तमाम रेसिपीज़ जो है ना वो मिलेंगी। तो इसको मैंने जो है ना वो दम लगा दिया तकरीबन 10 मिनट के लिए। तो ये देखें जनाब दम लगाया, और यहाँ पे दम मैंने ओपन किया है। तो ये देखें जनाब माशाल्लाह से कितने ज़बरदस्त, और ये मैं आपको दिखाती हूँ खिले-खिले से चावल। एक मेरी प्यारी सी बहन का मैसेज आया था कि चावल खिले-खिले नहीं बनते आपके, तो ये देखें जनाब कैसे खिले-खिले बने हैं। अक्सर औक़ात वीडियो में हो जाता है, शूटिंग में हो जाता है कि कुछ नज़र नहीं आता कई दफ़ा कोई चीज़ें वाज़े तौर पे, तो आप लोग ऐसे कमेंट्स करना शुरू हो जाते हैं। तो ये देखिए जनाब माशाल्लाह से इसको हमने डिश आउट कर लिया, बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारे पुलाव की रेसिपी फाइनल लुक आई है। तो जाते-जाते मुझे एक प्यारा सा कमेंट करते हुए जाइएगा, और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।